सुलेमान के श्रेष्ठ गीत अध्याय दो। सुलेमान के श्रेष्ठ गीत अध्याय दो। मैं शारोन देश का गुलाब और तराइयों में का सोसन फूल हूं। जैसे सोसन फूल कटीले पेड़ों के बीच, वैसे ही मेरी प्रिया और युवतियों के बीच में है। जैसे सेब का वृक्ष जंगली वृक्षों के बीच में, वैसे ही मेरा प्रेमी और जवानों के बीच में है। मैं उसकी छाया में हर्षित होकर बैठ गई और उसका फल मुझे खाने में मीठा लगा। वह मुझे दाखमधु पीने के घर में ले आया और उसका जो झंडा मेरे ऊपर फहराता था वह प्रेम का था। मुझे सूखी दाखों से संभालो, सेब खिलाकर बल दो, क्योंकि मैं प्रेम में विवश हूं। उसका बाया हाथ मेरे सिर के नीचे है, वह अपने दाहिने हाथ से मुझे आलिंगन कर रहा है। हे यरूशलेम की पुत्रियों, मैं तुमसे चिकारियों और मैदान की हरणियों की शपथ धराकर कहती हूं कि जब तक प्रेमी आपसे न उठे तब तक उसको न उसकाओ न जगाओ। मेरे प्रेमी का शब्द सुन पड़ता है, देखो वह पहाड़ों पर कूदता और पहाड़ियों पर फांता हुआ आता है। मेरा प्रेमी चिकारे व जवान हरिन के समान है, देखो वह हमारी भीत के पीछे खड़ा है और खिड़कियों से झांकता है और झंझरी से ताकता है। मेरा प्रेमी मुझसे कह रहा है, हे मेरी प्रिया, हे मेरी सुंदरी, उठकर चलिया, क्योंकि देख कि जाड़ा आता है, मेह छूट गया और जाता रहा है, पृथ्वी पर फूल दिखाई देते हैं, चिड़ियों के बोलने का समय आ पहुंचा है और हमारे देश में पिंडुक का शब्द सुनाई देता है। अंजीर पकने लगे हैं और दाखलताएं फूल रही है और सुगंध दे रही है। हे मेरी प्रिया, हे मेरी सुंदरी, उठकर चलिया, हे मेरी कबूतरी, हे पहाड़ों की दरारों और चढ़ाई की झाड़ी में रहने वाली, अपना मुख मुझे दिखला, अपना बोल मुझे सुना, क्योंकि तेरा बोल मीठा और तेरा मुख अति सुंदर है। जो छोटी लोमड़ियां दाख की बारियों को बिगाड़ती है उन्हें पकड़ लो, क्योंकि हमारी दाख की बारियों में फूल लगे हैं। मेरा प्रेमी मेरा है और मैं उसकी हूं। वह अपनी भेड़ बकरियां सोसन फूलों के बीच में चराता है, जब तक दिन का ठंडा समय न आए और छाया लंबी होते होते मिट न जाए, तब तक हे मेरे प्रेमी फिर और उस चिकारे व जवान हरिणी के समान बन जो बेतेर के पहाड़ों पर फिरता है।